हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल लर्न एंड ग्रो। तो आज का टॉपिक है टू साउंड्स ऑफ लेटर जी। जी के भी दो साउंड्स होते हैं। जैसे कि प्रीवियस वीडियो में मैंने सी के दो साउंड्स बताए थे, क एंड सा। इसी टाइप से जी के भी दो साउंड्स होते हैं, एक हार्ड साउंड होता है एंड एक सॉफ्ट साउंड होता है। हार्ड साउंड ग एंड सॉफ्ट साउंड ज। जब जी के साथ आई आए तो हमें जी का साउंड ज लेना है, जी के साथ ई ज लेना है, एंड जी के साथ वाई आए तो भी हमें जी का साउंड ज लेना है। चलिए देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल। जैसे जी के साथ आई आने पर एग्जाम्पल देखते हैं कुछ, जैसे कि मैजिक, मैजिक। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, इंजन। एक और एग्जाम्पल है जेंट, एंड एक और एग्जाम्पल है मार्जिन, मार्जिन। एंड जी के साथ जब ई आए तो भी जी का साउंड ज लेते हैं, सॉफ्ट साउंड ज। इसके एग्जाम्पल देखते हैं, पेज एंड लार्ज, वेरी कॉमन एग्जाम्पल, एंड जनरल। जी के साथ जब वाई आए जैसे एंड एनर्जी, एंड गम, सॉरी, एंड जिम। एंड जी के साथ आई ई वाई को छोड़ के अदर लेटर आ रहा है, अदर कॉन्सोनेंट आ रहा है, तो जी का साउंड हम ग लेंगे, हार्ड साउंड ग। जैसे हमने एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं ग्लोब, ग्रेट, गम, गॉट। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, गॉट, ग्लोब, ग्रेट, गम एंड गॉट। बट ये जो फोनिक्स रूल्स हैं जी का, ये फिक्स्ड नहीं है, कुछ एक्सेप्शंस हैं जिनमें जी का साउंड हम ग लेते हैं। जब आई ई वाई भी आता है तब भी हम ग लेते हैं। इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि कॉमन एग्जाम्पल हम लोग बोलते हैं गिव। इसमें जी के साथ आई आया है और हम फिर भी इसको ग रीड करते हैं, जबकि हमें ज रीड करना चाहिए। लेकिन ये कुछ एक्सेप्शंस हैं, गिव है, गेट, गर्ल, टाइगर एंड बिगिन एंड फॉरगिव। ये रूल क्यों फिक्स्ड नहीं है, इसका तो कोई रीज़न नहीं है। इंग्लिश बहुत पुरानी लैंग्वेज है, लगभग 1300 ईयर्स पुरानी, तो इनमें कुछ वर्ड्स इम्प्रूव होते रहते हैं एंड दूसरी लैंग्वेज से भी वर्ड्स लेते रहते हैं, जैसे कि फ्रेंच हो गया एंड एनी अदर लैंग्वेजेस। तो ये रूल फिक्स्ड नहीं है, बच्चों को ये रूल आपको नहीं पढ़ाने हैं। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जाते हैं एंड उनके सामने ये वर्ड्स आते हैं तो वो धीरे धीरे उनको एक्सेप्शंस को भी पढ़ना सीख जाते हैं और उनको समझ में आने लगता है। तो आप चाहें तो आपको एक लिस्ट बना लेनी है एक्सेप्शंस वर्ड की। मैं विकिपीडिया का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो उससे आप एक्सेप्शंस की लिस्ट बना सकते हैं और बच्चों को रीड करा सकते हैं। एंड आई होप आपको ये वीडियो और मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो एंड वीडियो नॉलेज भी लगा हो, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियो एंड हैप्पी पेरेंटिंग फ्रॉम
सोनम, लर्न एंड ग्रो।